गुड आफ्टरनून ऑल, एम आई ऑडिबल? यस ओके, सर। सो अप टिल नाउ वी हैव कवर्ड विद मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स रिगार्डिंग फंक्शन, दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम व्हाट इज द फंक्शन, व्हाट इज द यूज ऑफ फंक्शन, व्हाई वी हैव टू यूज द फंक्शन, देन व्हाट इज द सिंटैक्स ऑफ फंक्शन. सो कैन एनीबॉडी टेल मी व्हाट इज द सिंटैक्स ऑफ फंक्शन टू डिफाइन अ यूजर डिफाइंड फंक्शन? What is the syntax for defining the function to create our own functions? Anybody? Am I audible? Yes or no? Yes, Yes. So, yes, sir. It Prashanti. begins with the keyword def. Yes. Perfect. Followed by the function name with parentheses. Yes, yes, perfect. In that parenthesis, you can write the parameter. That can be optional one. Followed by colon, and then you have to write the block of the statements which are there inside the function body. That is the function definition. And next thing that you have to do for that specific function, user-defined function, is you have to call that function. So how to call that function? By using the function name, parenthesis, and you have to pass the parameter. So you will get the output for that specific function body. Am I clear? So next thing that we have covered is local and global variables. So anybody can tell me what is the difference between local and global variable? Prashantdeep, are you there? Prashantdeep. Prashantdeep. Yes, sir. Can you tell me what is the difference between local and global variables with respect to functions? So local variable refers to block, like function Yes, or block. yes, yes. And global variables? The So, variables which are inside the function body are called as global variables. Tutorials and guides do देते हैं. Yes. What? Tutorials or guides देते हैं. Tutorial. Like So what is examples हमको देते हैं वही ना global variables होते हैं. Yes, the variables which are declared outside the function body are called as global variables. Global variable. Yes, and that can be accessed anywhere in the code, that specific code. But the local variable cannot be accessed outside the function body. उसका scope उसके function के body के अंदर ही रहता है. उसके बाहर आप separately उसको call नहीं कर सकते. Am I clear? Yes or no? Yes, yes sir. Or no? Yes. Next thing that we have covered is different types of argument, that is required arguments, then keyword arguments, default argument, and variable length argument. So required argument are nothing but what? The number of argument you are passing at the time of function definition, that number of function parameter must be there at the time of calling the function. Second one that we have seen, that keyword argument. Keyword argument means depending upon the name you are given for that variable, you can change the sequence of your variable parameter at the time of calling. So that type of parameters are called as or arguments are called as keyword arguments. Third one is default argument. So in that default argument, what we have to do basically, we have to specifying the value of specific variables or specific parameters, and at the time of calling you are not passing the value for that specific parameter. So by default, the value that we are defining at the time of function definition, that will be assigned for that specific function. The next thing that we have seen is variable length. So variable length, that is nothing but what? At the time of calling, we have to decide how many parameters we have to pass. For example, if you are mentioning the star n1, so you can pass n number of values for that specific n1. So depending upon that, you can choose. So this is required where it is not, we don't know how many things, how many parameters we required actually. So in that case, you can use variable length parameter. Next thing that we have covered is lambda function. So lambda function is today's lecture we have seen. So lambda function is basically one of the function which is generally of single line. Without def keyword, we are using that. For that, we have to use lambda keyword. And syntax for that is what? Lambda followed by arguments, followed by colon, followed by expression that you have to evaluate for that specific problem statement.
जहां पे आपको वन लाइन में आपका एग्जीक्यूशन करना है, मतलब यू डोंट नीड टू राइट मोर देन टू और थ्री लाइन, इन दैट केस यू कैन रेफर दैट लैम्बडा फंक्शन, और सम टाइम यू कैन यूज दैट लैम्बडा फंक्शन एज आर्ग्यूमेंट फॉर नॉर्मल फंक्शन दैट इज यूजर डिफाइंड फंक्शन दैट यू आर क्रिएटिंग. जैसे कि हमने स्मॉल और स्मॉलेस्ट वाला एक प्रोग्राम देखा था, उसमें हमने क्या किया था, लैम्बडा फंक्शन यूज करके हमने पैरामीटर पास किया था एक्चुअल फंक्शन को. सो दैट टाइप ऑफ कोड यू कैन राइट फॉर दैट स्पेसिफिक लैम्बडा फंक्शन. Then next thing that we have called doc string. So doc string is nothing but basically same as that of comment that we are using up till now for other programs of that specific Python. So specifically doc string is used for a comment section of that specific function. And that can be accessed or that can be print or that can be shown on that output scheme by using underscore underscore doc string, underscore underscore doc underscore underscore. That is the attribute, file attribute that can be used for getting the comment that or that doc string that you are using that specific function. Next thing that we have covered is recursive function. So recursive function is basically nothing but the function which calls itself. The function definition likha hai, uske andar hi usko same function ko apne call kiya. So that type of functions are called as recursive function. Uska humne Fibonacci iska factorial of number ka ek example dekha tha aapko, maine Fibonacci ka karne ke liye bola hai. That is not in its syllabus. If you are going to the syllabus, you'll not getting the you are not that part is not there in the syllabus copy. But at one time in one exam they have asked the question regarding recursive function. That's why I have covered that specific topic. So this is all about the things that we have covered up till now. Okay. Next thing that is of your unit number three is modules. अभी मॉडल के ऊपर जनरली सिंपल क्वेश्चन होते हैं, सम मैप मॉडल के ऊपर पूछे जाते हैं, एंड सम ऑफ द क्वेश्चन रिगार्डिंग सम ऑफ द बेसिक थिंग रिगार्डिंग मॉडल एंड वन थिंग रिगार्डिंग पैकेज थियोरेटिकल एक्चुअली, वो भी आपको बताऊंगा. तो दो तीन क्वेश्चन इसके ऊपर होते ही है. सो फर्स्ट थिंग व्हाट इज मॉडल. अभी जनरली हमने फंक्शन देखा, फंक्शन का वन स्टेप एड मीन्स मॉडल, मतलब जितने भी अभी हम प्रोग्राम कर रहे हैं सो दैट कैन बी इटसेल्फ कॉल्ड एज अ मॉडल. जैसे भी जो भी फाइल होती है, for example program1.py, that is your module, itself called as a module. So modules are predefined pieces of a code that are used to perform common tasks. So some of the modules are available, two types of modules are there, built-in modules and the modules which are created by users. So normal modules to humne already create kiye, jaise ki aap jab program ki file create karte ho program1.py, so that itself called it as a module. और उसको आपने कहीं जब दूसरे कोई प्रोग्राम ने आपने यूज किया तो उसको वी कैन कॉल इट द वन मॉड्यूल इज इंपोर्टेड इन अनदर मॉड्यूल लाइकवाइज. सो मॉड्यूल्स आर अलाउड टू यूज रीयूज वन और मोर फंक्शंस इवन द प्रोग्राम इन विच दोज फंक्शंस हैव नॉट बीन डिफाइंड. मतलब कैसे होता है, जैसे कि आपने एक प्रोग्राम क्रिएट किया है, उसको आपने दूसरे फंक्शन में दूसरे प्रोग्राम में उसको आपने इम्पोर्ट किया है, तो उसमें जो भी फंक्शन है वो आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं जो प्रोग्राम नंबर वन में. तो ये चीजें आपको कहाँ पे लगने वाले, वेन यू आर डेवलपिंग कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट. सो कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट जब करते हैं वहां पे आपको मॉड्यूल कंसेप्ट वहां पे आपको यूज करना होता है. इसलिए मैंने देखो थर्ड लाइन देखो क्या है, मॉड्यूल इज अ फाइल डॉट पी वाई एक्सटेंशन विद अ डॉट पी वाई एक्सटेंशन दैट हैज डेफिनेशन ऑफ ऑल द फंक्शंस एंड वेरिएबल्स. मतलब नॉर्मली जितने भी प्रोग्राम करेंगे हम वो इटसेल्फ कॉल्ड इट एज अ मॉड्यूल, बट हम उसको दूसरी जगह पे यूज नहीं कर रहे अभी तक. जब यूज करेंगे तो वो आपको पता चलेगा कि हाउ दैट विल बी यूज. तो उसके सिंटैक्स वगैरह क्या है वो बाद में आपको बताऊंगा. सो सिंटैक्स एंड एग्जांपल्स टू इंपोर्ट अ मॉड्यूल, मतलब मॉड्यूल को कैसे इंपोर्ट करना है. तो पहली चीज है इंपोर्ट कीवर्ड आपको यूज करना है. विच कीवर्ड यू हैव टू यूज फॉर इंपोर्टिंग द मॉड्यूल, एनीबॉडी, विच कीवर्ड यू हैव टू यूज फ्रॉम द रिजर्वर गिवन बाय पाइथन, एनीबॉडी, इंपोर्ट कीवर्ड. कौन सा कीवर्ड बोला मैं अभी, इंपोर्ट, पास इंपोर्ट कीवर्ड, यस. देन अभी यहाँ पे नीचे आपको दो तीन वे मैंने यहाँ पे दिखा है. देखो टू इंपोर्ट ऑल फंक्शंस वेरिएबल एक्सेप्ट दोज नेम स्टार्ट विद अंडरस्कोर, मतलब अभी जहाँ पे फ्रॉम मॉड्यूल नेम यहाँ पे लिखा है इंपोर्ट, एक सिंटैक्स दिया है वहां पे, उसके बाद फ्रॉम मॉड्यूल नेम इंपोर्ट फंक्शन नेम कॉमा मोर देन वन मॉड्यूल यहाँ पे कॉल किए उन्हें और इंपोर्ट किए, उसके बाद मॉड्यूल का नाम भी चेंज करके एक फोर सिंटैक्स. वो वन बाय वन देखेंगे सारी चीजें कैसे करना है. अभी यहाँ पे एक मैथ का एग्जांपल है, वी विल सी वन एग्जांपल रिगार्डिंग मैथ मॉड्यूल. इस स्क्रीन इज विजिबल, स्क्रीन विजिबल है क्या सबको? यस सर, यस. सो वी विल सी द
inbuilt module first. So next one is module. It is a predefined block of code that can be used in other modules. So we will see one example regarding. So first thing we will do from math. So math is one of the module, which is a model given by, and then from that we are importing pi value. So see what will happen with respect to this. Print in bracket double quote pi equal to. So what we have to do here now? क्या करना पड़ेगा मुझे? Hello. What I have to write here to print the value of pi? Getting? All of you clear with the module concept? Hello. Am I clear? Yes, sir. Hello. Okay. So next way of writing this module is, जैसे कि यहाँ पे मैं करता हूँ. This is the first way. So import मैंने math किया directly, and then in print statement you can write like this math.py. So pi is the attribute of that specific math module. All of you getting how to write different how that specific from statement? मतलब अलग अलग वे से कैसे लिखना है? This is the first way. फर्स्ट वे ऑफ. सर तुमचा आवाज कट होतोय मध्ये मध्ये. ऑडियो क्लियर येत नाही का? येतोय का आता? हा आता येतो. यस सर. यस सर. फर्स्ट वे ऑफ इम्पोर्ट स्पेसिफिक मॉड्यूल. फर्स्ट वे ऑफ इम्पोर्ट स्पेसिफिक मॉड्यूल एंड दिस इज युअर सेकंड वे. Import specific module. Okay. And now third way. Third way में देखो क्या कर रहा हूं मैं. From math import. So import में math में और एक function है, sqrt करके एक function है. So sqrt for square root. और यहां पे लिख रहा हूं मैं. तो आपको नाम चेंज कर रहा है वो जो भी उन्होंने मॉड्यूल दिया है, मॉड्यूल के अंदर जो भी पैरामीटर है. फॉर एग्जांपल एसक्यूआरटी, तो एसक्यूआरटी का नाम आपको स्क्वायर रूट करना है. तो यू कैन डू इट लाइक दिस. फ्रॉम मैथ इंपोर्ट एसक्यूआरटी एज अ स्क्वायर. मतलब मैं यहाँ पे अभी क्या यूज कर सकता हूँ इंस्टेड ऑफ एसक्यूआरटी? एनीबडी? व्हाट आई विल यूज? प्रिंट टेल मी स्क्वायर अंडरस्कोर रूट यूज कर सकता हूँ इंस्टेड ऑफ राइटिंग व्हाट. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने वैल्यू पास किया 81. यू विल गेट द स्क्वायर रूट ऑफ दैट स्पेसिफिक नंबर. एम आई क्लियर? यस और नो? यस सर. ओके. सो दिस इज व्हाट. तो यहाँ पे मैंने अभी यहाँ पे डायरेक्टली एसक्यूआरटी लिखा तो भी चलेगा. इफ यू वॉन्ट टू चेंज फॉर दैट दे हैव गिवन वन वे हाउ टू चेंज द नेम ऑफ गिवन एट्रीब्यूट ऑफ दैट स्पेसिफिक मॉड्यूल. फिर भी अभी मुझे आंसर क्या मिलेगा? 81 का 9 ही मिलेगा. SQRT नॉट डिफाइंड. ओके ओके यस. तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा मुझे? मैथ डॉट SQRT. यस. गेटिंग? एम आई क्लियर? डायरेक्टली भी आप वो एट्रीब्यूट डायरेक्टली यूज कर सकते हैं और उसका नाम भी आपको चेंज करना है. जनरली जैसे एसक्यूआरटी का मीनिंग सबको समझ में नहीं आता है, तो इन दैट केस यू कैन यूज यू कैन रीनेम द नेम ऑफ दैट स्पेसिफिक मॉड्यूल एसक्यूआरटी एज अ स्क्वायर. तो आपने यहाँ पे मैंने यहाँ पे क्या किया?
प्रिंट इन ब्रैकेट स्क्वायर रूट इन ब्रैकेट 81 और डायरेक्टली एक कैसे यूज किया मैथ डॉट एसक्यूआरटी. तो एसक्यूआरटी इज वन ऑफ द मॉड्यूल गिवन बाय दैट स्पेसिफिक लाइब्रेरी ऑफ दैट और पाइथन. तो सिमिलरली देखो अभी यहाँ पे मैं बात हूँ बोला मैथ डॉट एसक्यूआरटी से आदि डॉट का ठेवला डॉट एंड मैथ. मैथ इज वन ऑफ द मेन लायब्ररी ना मैथ ही मेन लायब्ररी त्याच्या आतमधला ऍट्रिब्यूट कोणता एसक्यूआरटी आहे. तसंच मॅथ ही मेन लायब्ररी त्याच्या आतमध्ये कोणता ऍट्रिब्यूट आहे पीआय पाय ऍट्रिब्यूट आपण बनवलंय. नाही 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 आपण नाही बनवलेले बाय डिफॉल्ट आहे ते इनबिल्ट आहे. येस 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 दीज आर ऑल आर इनबिल्ट मॉड्यूल्स गिव्हन बाय पायथॉन ऍज इट इज यू हॅव टू यूज इट. समजलं. हा जमजा तुला नाव चेंज करण्यासाठी मी तुला एक वे दिला इथे फ्रॉम मॅथ इम्पोर्ट एसक्यूआरटी ऍज अ स्क्वेअर रूट. तर मी काय केलं एसक्यूआरटीच्या ऐवजी काय युज केला स्क्वेअर अंडरस्कोर रूट. पण त्याचं मेन फंक्शन काय मेन ऍट्रिब्यूट काय त्याचा मॅथ लायब्ररीचा एसक्यूआरटी. तसं इथे काय पाय एम आय क्लिअर. ठीक आहे करून दाखवतो इथे. एक मिनिट इथे फॉर्मला एरर आला. आला का एरर. ऑल ऑफ यू गेटिंग द एरर. व्हॉट इज द एरर. मॉड्यूल मॅथ हॅज नो ऍट्रिब्यूट एसक्यूआरटी वन. एम आय क्लिअर एस ऑर नो. येस श्रेयस समजलं का. श्रेयस येस. तर हे सगळे इनबिल्ट आहे ते दिलेले डायरेक्टली. तर याच्यावरती मॅथ वरती तुम्हाला एक दोन क्वेश्चन जनरली एसक्यूआरटीचा विचारला जातो किंवा पायचा विचारला जातो. या दोघांपैकी एक क्वेश्चन विचारला जातो एक्झाम मध्ये what is the use of this math module and with respect to math module what is the use of pi and sqrt all this. ani tumhala jar more than one jar input karayche asel from math import pi comma sqrt tari karu shakta kai problem nahi. pan directly tumhi kay karu shakta print in bracket pi and you'll get the value for that specific module. So this is all about what basic pi. ata yacha madhe ajun ahe steel ani floor cha ek function ahe ye generally vicharle jat nahi pan tari he min max vagare he apan already pahilele kasha madhe where we have seen min max function list. yes list madhe pahilele te sqrt atas pahila apan स्टील आणि फ्लोअर फंक्शन. तर हे दोन लक्षात ठेवा विचारलं जात नाही तरी एकदा लक्षात ठेवा. स्टील फंक्शनचा युज काय व्हॉट आर यू गेटिंग फ्रॉम दिस आउटपुट काय होतं इथे राऊंड अ नंबर ऑफ वर्ड टू इट्स नियरेस्ट इंटीजर पाय इज इन व्हॉट स्टील फंक्शन. म्हणजे 1.4 असेल तर काय होणार आउटपुट व्हॉट इज आउटपुट यू गेट 2. एम आय क्लिअर. अँड बाय इज इन फ्लोअर फंक्शन यू विल गेट द आउटपुट एज अ 1. एम आय क्लिअर. स्टील अँड फ्लोअर फंक्शन. Yes, steel and floor attribute of that math module. Yes. So this can be used. ये पूछा जाता नहीं ये पर भी एक बार याद रखो ये दोनों भी. For example यहाँ पे मैंने 2.1 किया 2.2 किया और यहाँ पे भी. So tell me the what is the output? What will be output? 3-2. Yes. So this type of question can be asked directly. But steel or floor का अभी तक question कभी पूछा नहीं है. But generally pi वाला और square root वाला function का एट्रीब्यूट का क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा है आपके एग्जाम में. सो यू कैन नोट डाउन दीज ऑल थिंग्स विथ रिस्पेक्ट टू योर मैथ फंक्शन और मैथ फंक्शन नहीं मैथ मॉड्यूल. दिस इज इनबिल्ट मॉड्यूल गिवन बाय और वन थिंग दैट कैन बी कॉमनली आस्क व्हाट इज द कीवर्ड दैट विल बी यूज टू इम्पोर्ट दैट स्पेसिफिक मॉड्यूल. तो कौन सा कीवर्ड यूज होता है इम्पोर्ट करने के लिए विच कीवर्ड. कोई भी मॉड्यूल आपको इंपोर्ट करना है डायरेक्टली विच कीवर्ड यू हैव टू यूज. अभी किया ना मैंने आपको दिखाया ना करके विच कीवर्ड इंपोर्ट मैथ मॉड्यूल. यस इंपोर्ट कीवर्ड. देन आपको डायरेक्टली कुछ एट्रीब्यूट वहां पे लिखना है तो उसके लिए आपको फ्रॉम यूज करना है फ्रॉम मैथ इम्पोर्ट पाय. मतलब मैथ आपको फ्रॉम मैथ से आपको क्या इम्पोर्ट करना है पाय. तो डायरेक्टली आप पाय कर सकते हैं नहीं तो आप एक वे कर सकते हैं इम्पोर्ट करो मैथ मॉड्यूल को उसके बाद डॉट ऑपरेटर यूज करके आप और उसके मेंबर्स को क्या करो एक्सेस करो. सो दिस इज ऑल अबाउट द मैथ मॉड्यूल विच इज इन योर सिलेबस. ओके
एम आई क्लियर? एस और नो? एस और नो? एम आई क्लियर? यस सर। हेलो सर, मूव फॉरवर्ड। सील आने फ्लोर का समझ आया था। सील आने फ्लोर, सील आने फ्लोर ना। ओके, सील ऍट्रिब्यूट यूज टू राउंड द नंबर अप टू इट्स नियरेस्ट इंटीजर, म्हणजे 2.2 असेल तर तो 3 भेटून जाईल तुला, आणि फ्लोअर ने काय होतो त्याच्या डाऊन डाऊनवर्ड म्हणजे 2.2 आहे म्हणजे काय भेटणार आहे 2. एम आय क्लिअर? येस ऑर नो? 3 कसं आलं? ते सील फंक्शनचा युज केला ना आपण, सील कीवर्डचा, सील ऍट्रिब्यूट युज केला ना मॅथचा, त्याचा मिनिंग असतो. Still is the one of the attribute of math which is used to round the number upward to its nearest integer. बघा ना ते स्क्रीन वरती दिसत नाही का तुम्हाला? मग ते 2.2 ला 2 होणार ना? तो फ्लोअर नाही होणार. तुला जर पाहिजे असेल तर 2.2 चा 3 जर पाहिजे असेल तर तू सील युज करू शकतो. एम आय क्लिअर? म्हणजे सील हे मॅक्सिमम. हा हॅलो, हा बोल. सील हे मॅक्सिमम म्हणजे जवळचा इंटीजर आणि फंक्शन आणि फ्लोअर फंक्शन सारखं आहे. कळलं का आता? हॅलो सर. येस. देन नेक्स्ट थिंग, आता याच्यामध्ये नाही का कमांड लाईन आर्ग्युमेंट एक टॉपिक आहे रिगार्डिंग इनबिल्ट मॉड्यूल. सो ते आता त्याच्यावरती एक एक्झाम्पल पाहू. कमांड लाईन आर्ग्युमेंट, कमांड लाईन हा पण इम्पॉर्टंट टॉपिक आहे विथ रिस्पेक्ट टू युअर एमसीक्यू. कमांड लाईन आर्ग्युमेंट, आता मला वाटते काही लोकांनी, सम ऑफ द स्टुडंट्स दे हॅव यूज दिस कन्सेप्ट इन युअर सी सी प्लस प्लस. कमांड लाईन आर्ग्युमेंट पाहिले का कोणी, केले का यूज कमांड लाईन आर्ग्युमेंट एनीबडी? येस सर. हा, सो कॅन यू टेल मी व्हॉट इज द ऍक्च्युअल कन्सेप्ट रिगार्डिंग कमांड लाईन आर्ग्युमेंट? आय विल डू वन कोड हियर. Can anybody tell me what is the meaning of command line argument? Okay, I will tell you. So I will write one code here. So here we are using system module. This module we have to use in system. System module na kar kya ke module hai. Actual wahan pe uska full form system hai, but while you are using that, importing that, the keyword given is resolver given by using that by python libraries sys syslab. So yahan pe sys use kiya hai. Uske baad yahan pe dekho, abhi yahan pe main argument pass kar raha hu. So argument 1 pass kiya, uske baad 2 pass kiya maine. Okay, and then I am doing the sum of two numbers a plus b. Okay, and then I am doing here print in bracket sum equal to. All of you note down this, this is very important with respect to your MCQ. Anybody can tell me what I have done here? Kya kiya maine normal program aur isme kya change hai? What is the change here, normal program and ab jab ye program aap terminal ke upar run karenge to uske liye aapko command kya use karna hai? Dekho jaise ki main abhi python 3 version use kar raha hu, to aapko kya karna hai? Python 3 स्पेस प्रोग्राम नेम, जैसे कि इस प्रोग्राम का नाम है add.py. ओके, जब हम नॉर्मली रन करेंगे कंपाइलर पे, सो पाइथन 3 add.py, और यहां पे ही मैं क्या करूंगा, वैल्यू पास करूंगा. सो दिस टाइप ऑफ आर्ग्यूमेंट्स आर कॉल्ड एज कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट. मतलब समझ में आ रहा है आपको क्या कर रहा हूं मैं? जब प्रोग्राम रन कर रहा हूं तभी मैं यहाँ पे पैरामीटर पास कर रहा हूं उसके, जो भी इनपुट दे रहा हूं ए और बी की वैल्यू. नॉर्मली हम क्या करते हैं, प्रोग्राम मैंने रन किया तो ही विल आस्क दैट कंपाइलर विल बी आस्क फॉर व्हाट, एंटर वैल्यू ऑफ ए, एंटर वैल्यू ऑफ बी, बट वी आर नॉट मेंशनिंग एनी हियर व्हाट एंटर ए और एंटर बी. एम आई क्लियर? ऐसे लिखा है क्या मैंने कुछ इनपुट फंक्शन लिखा है यहाँ पे? हेलो, यस वी आर, नो आई एम नॉट मेंशनिंग एनी इनपुट फंक्शन. व्हाई? बिकॉज वी आर यूजिंग सिस मॉड्यूल, एंड इन दैट सिस मॉड्यूल वी आर passing the argument 1, 2, 3 likewise. You can pass n number of argument by using that. So see what will happen. So uske liye abhi yahan pe online platform mein kaise karna hai dekho. Isliye dekho yahan pe aapko dikh raha hoga, maine yahan pe
पैरामीटर पास किए कुछ कमांड लाइन, मतलब कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे आपको दिख रहा है विंडो में, ऑल ऑफ यू सी दिस, दिख रहा है क्या सबको? यस सर। एक टैब आ रहा है, कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट का टैब आ रहा है। अभी देखो मुझे क्या, मैंने क्या बोला था आपको कि प्रोग्राम रन करते वक्त, अभी यहाँ पे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में तो डायरेक्टली हम फाइल का नाम नहीं लिखेंगे, डायरेक्टली वी आर पासिंग द पैरामीटर। जैसे कि यहाँ पे लिखा देखो, पाइथन 3 इज द कंपाइलर वर्जन, दैट वी आर वर्जन ऑफ दैट कंपाइलर वी आर यूजिंग इंटरप्रिटर, एड डॉट पी वाई इज द फाइल नेम इन विच दिस कोड इज देयर, एंड 3-4 जब हम प्रोग्राम करेंगे, नॉर्मल प्रोग्राम करेंगे, दोज आर यूजिंग द आईडी, ओके, तब आपको ये ऐसे रन करना है, ओके। सो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, डायरेक्टली वैल्यूज पास करूंगा, मैंने फॉर एग्जाम्पल 3 and 4 पास किया और यहाँ पे एग्जीक्यूट बोला, विल गेट डायरेक्टली आउटपुट सम इज इक्वल टू 7। एम आई क्लियर? All of you getting the idea what is the concept of command line argument? So before running your code, compilation के पहले हम क्या कर रहे हैं, उसको input दे रहे हैं through what? Command line argument. Am I clear? Yes or no? Yes or no? समझ में आ रहा है? Normally कैसे करते थे हम program? यहाँ पे input function लिखते थे, input and then he'll ask that compiler ask for what? Enter value of A, enter value of B. So enter value of A के बाद वो पूछेगा B and then you are getting the output. पर यहाँ पे वैसे नहीं कर रहे हैं। What we are doing actually, we are passing the value output, input values at the time of what? Before execution of that specific code. पहले value pass कर रहे, उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे execute button के ऊपर click कर रहा हूँ. So that type of codes are called as, this type of arguments are called as command line argument. Am I clear? Yes or no? Yes or no? Yes sir. Okay. अभी एक string का एक example करके, string का एक example करके दिखाता हूँ. I will show you the one example of string. String input कैसे लेना? For example, यहाँ पे मैंने import किया. जैसे कि मुझे hello display करना है. What is the problem statement by using command line argument? Hello display करना है. So what I will do? Print अभी यहाँ पे मुझे क्या डालना पड़ेगा? Command line argument से मुझे ये करना है. क्या करना है? Hello print करना है. What I have to give here? क्या डालना पड़ेगा यहाँ पे मुझे? Tell me, I have to write a program for display hello by using command line argument. So what I have to write here? Hello enter करना पड़ेगा. Yes, hello enter करना पड़ेगा. So hello जैसे मैंने enter किया, execute के ऊपर क्लिक किया, तो I will get the output. Getting? Am I clear? Yes sir. Yes sir. Yes, sir. उस फाइल का भी नाम आया, फाइल का नाम क्या है वहाँ पे? jdoodle.py. Because ये JDoodle का ऑनलाइन कंपाइलर है, उसकी फाइल ऑटोमेटिकली उसने क्रिएट किए, तो उसका आउटपुट मुझे हेलो मिला। सो दिस इज ऑल अबाउट द व्हाट? कमांड लाइन आर्गुमेंट। यही आप प्रोग्राम आप रन कर रहे कंपाइलर थ्रू टर्मिनल के ऊपर उबंटू में, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पाइथन 3 स्पेस दे के आपको प्रोग्राम का नेम, फॉर एग्जाम्पल हेलो डॉट पी वाई मेरा प्रोग्राम का नाम है, स्पेस करके मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, मैसेज हेलो। सो दिस इज स्टेटमेंट दैट यू हैव टू ऐड while you are doing the code on your online compiler by using editor, notepad and terminal. Am I clear? Yes or no? Yes, sir. Or no? Okay. So this is what this is called as command line, or we can call this as a, you have to give the input at the time of while you are compiling your code, before after compilation हम यहाँ पे input नहीं देते, so that type of codes are called as command line. Okay, am I clear? Command line inputs or arguments? Am I clear? Yes or no? Yes sir. Yes sir. Okay. So next thing we will move with name parameter or name attribute of module. तो यहाँ पे मैंने कुछ तो code लिखा है, अभी print in bracket for example hello, एक code लिखा, normal code लिख रहा हूँ. So, एक बात याद रखनी आपको, जितने भी कोड हम यहाँ पे करेंगे .py फाइल यूज करके, ऑल दीज आर कॉल्ड एज अ मॉड्यूल, बिकॉज वो आप दूसरी जगह पे यूज कर सकते हो उसको दूसरे प्रोग्राम के थ्रू. तो वो कैसे करना है वो बताता हूँ आपको, मेकिंग यूर ओन मॉड्यूल क्या होता है. सो आपको भी वो घर पे ट्राई करना है. ओके, नेम ऑफ द मॉड्यूल, नेम ऑफ आपको उस मॉड्यूल का नाम चाहिए, यू हैव टू डिस्प्ले, तो उसके लिए एट्रीब्यूट है अंडरस्कोर अंडरस्कोर नेम. व्हाट इज द एट्रीब्यूट? टू गेट द नेम ऑफ मॉड्यूल. फर्स्ट टू गेट नेम ऑफ मॉड्यूल
attribute use what underscore underscore name. तभी यहाँ पे हम उसी प्रोग्राम में कर रहे, तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट एट्रीब्यूट का नाम आता है. और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में, नोट डाउन ऑल ऑफ यू, नोट डाउन व्हाइल यू आर यूजिंग दैट नेम एट्रीब्यूट, मेन नेम एट्रीब्यूट विद रिस्पेक्ट टू दैट स्पेसिफिक प्रोग्राम एंड यू आर रनिंग दैट स्पेसिफिक कोड, द नेम ऑफ दैट मॉड्यूल इज ऑलवेज अंडरस्कोर अंडरस्कोर मेन. यहाँ पे मुझे मेन का, यहाँ पे जब मैं इस प्रोग्राम को, इस फाइल को किसी और फाइल में इसको इम्पोर्ट करूंगा मैं, फॉर एग्जाम्पल इस फाइल का नाम मैंने दिया है प्रोग्राम वन डॉट पी वाई. प्रोग्राम वन डॉट पी वाई जब मैं सेकंड प्रोग्राम के फाइल में इसको इम्पोर्ट करूंगा, तब मुझे नाम क्या मिलेगा नेम का, नेम मॉड्यूल से, प्रोग्राम वन डॉट पी वाई. बट वेन यू आर यूजिंग दैट स्पेसिफिक नेम मॉड्यूल, नेम एट्रीब्यूट विथ रिस्पेक्ट टू दैट स्पेसिफिक कोड और स्टैंड अलोन प्रोग्राम में, तब वो आपको मिलेगा मेन, यू गेट द आउटपुट मेन. आ रहा है सबको नेम ऑफ द मॉड्यूल क्या आ रहा है अभी यहाँ पे, व्हाट इज द नेम ऑफ द मॉड्यूल यू आर गेटिंग? मतलब क्या है, जिस मॉड्यूल, उस मॉड्यूल का नाम आपको एक्सट्रैक्ट करना है, मतलब उस फाइल का नाम क्या दिया आपने. अभी यहाँ पे मैंने कुछ नाम ही दिया नहीं है, ऑब्वियसली मैंने सिफ्ट डायरेक्टली क्या किया, कोड को रन किया है. तो बाय डिफॉल्ट जब स्टैंड अलोन प्रोग्राम को रन करते हैं, तब उसका बाय डिफॉल्ट नेम क्या होता है, दिस इज अ क्वेश्चन ऑलवेज आस्क इन योर एग्जाम, व्हाट इज द नेम ऑफ दैट मॉड्यूल देन, टेल मी फास्ट. यस मैन, जब भी आप प्रोग्राम रन करेंगे, अभी यही प्रोग्राम का मैंने नाम दिया फॉर एग्जाम्पल, इस फाइल को मैंने सेव किया और इसको नाम दिया, अभी यहाँ पे नहीं कर सकते हो बिकॉज वी आर यूजिंग ऑनलाइन कंपाइलर. तो फॉर एग्जाम्पल मैंने दिया p1.py और इस प्रोग्राम को मैंने इम्पोर्ट किया, इम्पोर्ट p1 किया p2.py में, और उसमें मैंने ये यूज किया नेम ऑफ द मॉड्यूल, तब मुझे क्या मिलेगा, वॉट आई विल गेट, वॉट इज आई विल गेट देयर, तब मुझे क्या मिलेगा उसमें, वो लाइन में p1.py मुझे मिलेगा. यस यस आई विल गेट. बट स्टैंड अलोन प्रोग्राम के लिए, जो प्रोग्राम रन कर रहे हैं आप, उसका ऑलवेज नेम आपको क्या मिलेगा, अंडरस्कोर अंडरस्कोर मेन. सो आपको एक प्रोग्राम ट्राई करना है घर पे रिगार्डिंग मेकिंग योर ओन मॉड्यूल्स का, वो आपको बताता हूं पहले. ये तो आपको ये समझ में है सबको, हाउ टू गेट द नेम ऑफ मॉड्यूल, विच पैरामीटर, विच एट्रीब्यूट यू हैव टू यूज, टेल मी क्या एट्रीब्यूट यूज करना है, गेट द नेम अंडरस्कोर नेम, अंडरस्कोर अंडरस्कोर नेम, अगेन अंडरस्कोर अंडरस्कोर, टू मतलब नेम के पहले अंडरस्कोर अंडरस्कोर और नेम के बाद भी अंडरस्कोर अंडरस्कोर, जैसे हमने डॉक किया था. ये दो क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है विद रिस्पेक्ट टू द एग्जाम, कभी कभी भूल जाते हो आप. उसमें पूछा जाता है कि बाय डिफॉल्ट जो प्रोग्राम का नेम क्या होगा व्हेन यू आर नॉट यूजिंग दैट स्पेसिफिक मॉड्यूल इन अनदर मॉड्यूल, उन इन दैट केस यूर स्टैंड अलोन प्रोग्राम के लिए आपका नाम डेफिनेटली क्या होगा, आपका अंडरस्कोर अंडरस्कोर मेन होगा. एम आई क्लियर, एम आई क्लियर? यस सर, यस सर. I will show you one thing regarding that Python module. यहाँ पे भी एक example है. ये तो हमने देखा था command line argument. See here, making your own module. Actually आपने खुद के module already किए, but we are not using that specific programming another program. तो वैसे type के program हमने अभी तक किए नहीं थे. तो अभी आपको क्या करना है बताओ. So you can, अभी ये online compiler के compiler पे possible नहीं है this type of program. Am I getting what I mean to say? Am I clear? इसके लिए आपको दो अलग अलग फाइल स्टोर करके रखने पड़ेंगे आपके पीसी में, और फिर आपको वो यूज करना पड़ेगा. जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल दिया, देखो पहली फाइल मैंने यहाँ पे क्रिएट किए, उस प्रोग्राम का नाम क्या दिया है यहाँ पे, एनी बड़ी, माई मॉडल डॉट पी वाई, दिख रहा है सबको? Yes, sir. दिख रहा है sir. उस प्रोग्राम में लॉजिक क्या लिखा है, डेट डिस्प्ले नाम का एक फंक्शन क्रिएट किया है, उसमें मैंने लिखा है हेलो, उसके बाद str is equal to creating user defined module, एक स्ट्रिंग मैंने क्रिएट की है, उसमें मैंने स्ट्रिंग असाइन किया. अभी यहाँ पे लिखा है, देखो मैंने क्या लिखा है, सेव अबव कोड इन करंट डायरेक्टरी विद नेम माय मॉड्यूल डॉट पी वाई. एम आई क्लियर, एम आई क्लियर? यस और नो? यस और नो? हाँ, ये फाइल मैंने क्रिएट करके रखा है, उसका नाम क्या दिया मैंने, माय मॉड्यूल डॉट पी वाई. अभी ये फाइल हम रन नहीं करेंगे, अभी इस फाइल को मैंने क्या किया है, दूसरे फाइल में इम्पोर्ट किया है. कैसे किया, इम्पोर्ट माई मॉड्यूल, जैसे मैंने इम्पोर्ट मैप किया था. एम आई क्लियर, एम आई क्लियर? यस और नो? मैप डायरेक्टली इनबिल्ट है, इससे मैंने डायरेक्ट किया था. अभी यहाँ पे क्या किया है मैंने, आई हैव यूज्ड माय क्रिएटेड माय ओन प्रोग्राम डॉट माय मॉड्यूल डॉट पी वाई,
उसको मैंने दूसरे प्रोग्राम में क्या किया, इंपोर्ट माय मॉड्यूल, उसके अंदर लॉजिक क्या लिखा है, प्रिंट माय मॉड्यूल डॉट एच टी आर। तो किसको एक्सेस कर रहा हूं मैं, माय मॉड्यूल के एच टी आर को, किसको एक्सेस कर रहा है, माय मॉड्यूल के एच टी आर को। उसके बाद में किसको एक्सेस कर रहा हूं, माय मॉड्यूल के किसके कौन से फंक्शन को एक्सेस कर रहा हूं, डिस्प्ले फंक्शन को। एम आई क्लियर, यस और नो, यस और नो, यस सर, यस। हाँ, अभी देखो यहाँ पे क्या कर रहा हूं, अभी इस फाइल का नाम क्या दूंगा मैं, माय मॉड्यूल वन। तो रन कौन सा फाइल करूंगा मैं, माय मॉड्यूल वन डॉट पी वाई। जैसे मैं माय मॉड्यूल वन डॉट पी वाई रन करूंगा, तब मुझे आउटपुट मिलेगा क्रिएटिंग यूजर डिफाइंड मॉड्यूल एंड हेलो। एम आई क्लियर, एम आई क्लियर, यस और नो, यस और नो। हाँ, मतलब इसमें क्या किया हमने, मॉड्यूल वन, मॉड्यूल जो वन क्रिएट किया था माय मॉड्यूल डॉट पी वाई, उसको मैंने रन नहीं किया है, उसको मैंने सेकंड मॉड्यूल के थ्रू, सेकंड प्रोग्राम के थ्रू उसको इंपोर्ट किया, फिर उसको रन किया है। एम आई क्लियर, यस और नो, यस और नो, हेलो, यस सर, यस सर। नाउ नेक्स्ट आई विल शो यू वन एग्जांपल रिगार्डिंग दैट। देखो अभी यहाँ पे एक एग्जांपल है, वो यहाँ पे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे रन करके दिखा दो। देखो यहाँ पे अभी क्या किया, यहाँ पे माई मॉडल डॉट पी वाई में क्या क्रिएट किया उन्होंने, डेप ग्रीटिंग नेम एंड प्रिंट हेलो एंड प्लस नेम, प्लस नेम मीन्स वो नेम उसमें कॉन्टेक्ट होगा, जो भी नेम हो हेलो के साथ, ओके। उसके बाद देखो इंपोर्ट माय मॉड्यूल को, यहाँ पे माय मॉड्यूल को क्या किया, दूसरे फाइल में इंपोर्ट किया, दिख रहा है यहाँ पे आपको, ऑल ऑफ यू गेटिंग हियर, माय मॉड्यूल की इंपोर्ट किया। उसके बाद क्या लिखा है, देखो क्या किया है, देखो क्या किया है, माय मॉड्यूल डॉट कौन से फंक्शन को कॉल कर रहे हैं, वो माय मॉड्यूल वाले फंक्शन, कौन सा फंक्शन था वो, ग्रीटिंग फंक्शन। एम आई क्लियर, और ग्रीटिंग फंक्शन को नेम की वैल्यू क्या पास की यहाँ पे, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ नेम, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ नेम, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ नेम हियर पास इन सेकंड मॉड्यूल, क्या पास किया है, हेलो एम आई ऑडिबल और नॉट, हियर वन मॉड्यूल इज क्रिएटेड हुज नेम इज माय मॉड्यूल डॉट पी वाई। उसके बाद उसमें उन्होंने ग्रीटिंग नाम का एक फंक्शन क्रिएट किया, उसमें एक स्टेटमेंट लिखा है प्रिंट हेलो कॉमा प्लस नेम, ओके, एंड देन इंपोर्ट माय मॉड्यूल, माय मॉड्यूल डॉट ग्रीटिंग जोनाथन, माय मॉड्यूल को इंपोर्ट किया, सो ग्रीटिंग फंक्शन को कॉल किया है, एक्सेस किया है, उसमें पैरामीटर क्या पास किया, जैसे हम कर रहे थे ना, मैथ डॉट एसक्यूआरटी इन ब्रैकेट वैल्यू, लाइक हियर वी आर डूइंग द आवर ओन मॉड्यूल, तो उसका आउटपुट आपको मिलेगा। आ रहा है आउटपुट, गेटिंग, समझ में आ रहा है, मैंने आपको रन करने के लिखा है। हाँ, क्या कौन सा प्रोग्राम रन किया यहाँ पे मैंने, पाइथन स्पेस डेमो अंडरस्कोर मॉड्यूल वन डॉट पी वाई। तो जैसे रन किया तब वो अंदर गया, उस प्रोग्राम में गया, उस प्रोग्राम में मैंने क्या इंपोर्ट किया, माय मॉड्यूल, माय मॉड्यूल में लॉजिक क्या लिखा है, ग्रीटिंग वाला फंक्शन। एम आई क्लियर, विच फंक्शन वी हैव रिटन, ग्रीटिंग वाला फंक्शन, ग्रीटिंग वाला फंक्शन में क्या लॉजिक लिखा है, हेलो नेम। सो हेलो नेम में मैंने क्या किया, माय मॉड्यूल डॉट ग्रीटिंग नेम की वैल्यू क्या पास की, जो ना, वैसे कि यहाँ पे मैंने चेंज किया वो वैल्यू, अभी यहाँ पे ये वैल्यू चेंज होगा नहीं, बिकॉज ये प्रोग्राम उन्होंने मॉडल करके रखा है पूरा, बिकॉज इन बिल्ड प्रोग्राम है, तो डायरेक्टली यहाँ पे देखो ऊपर भी आ रहा है, देखो प्रोग्राम कैसे रन किया, देखो पाइथन स्पेस डेमो मॉड्यूल वन डॉट पी वाई, जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था ना, यहाँ पे हियर कैसे रन करना है, सी हियर दिस वाला दिस पार्ट, सिर्फ यहाँ पे मैंने क्या किया है, कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट पास किए थे, बट जब कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट नहीं होते प्रोग्राम नॉर्मली ऐसे रन करते हैं और पाइथन 3 वर्जन। एम आई क्लियर, यस और नो, यस और नो, एम आई क्लियर, यस सर, यस सर। सो ऑल ऑफ यू डू वन प्रोग्राम लाइक दिस एट योर होम, जिनके पास वो आईडी इंस्टॉल है, पाइथन आईडी इंस्टॉल है, वो कर सकते हैं, बाकी लोगों को नॉट पॉसिबल टू डू दिस ऑन मोबाइल, मोबाइल पे नहीं कर सकते ये प्रोग्राम। एम आई क्लियर, सो क्रिएट वन मॉड्यूल, एक्सेस दैट मॉड्यूल विथ रिस्पेक्ट टू अनदर मॉड्यूल, इस टाइप प्रोग्राम करना है आपको। एम आई क्लियर, जिनके पास लैपटॉप है, मशीन से जिनके पास लैपटॉप पे पाइथन का आईडी इंस्टॉल है, उस केस में आप कर सकते, दो फाइल क्रिएट करने पड़ेंगे आपको, एक फाइल आप ये क्रिएट करो जैसे कि यहाँ पे किया है माई मॉड्यूल डॉट पी वाई, इसमें ये लॉजिक लिखो या आपको जो लिखना है वो लिखो, उसके बाद दूसरा एक प्रोग्राम क्रिएट करो, उसका नाम दो डेमो अंडरस्कोर मॉड्यूल वन या मॉड्यूल वन डॉट पी वाई, और उसमें वो मॉड्यूल को इंपोर्ट करो, कौन से वाले मॉड्यूल को, मॉड्यूल डॉट पी वाई। सो हाउ टू क्रिएट योर ओन मॉड्यूल, ऑल ऑफ यू क्लियर विद दिस, am I clear?
yes or no? Yes sir. इसके ऊपर actually इसके regarding making your own module के regarding कुछ questions होते नहीं है, but regarding what is the syntax that can be used for importing the module, उस type के question हो सकते हैं, मतलब ये वाला question. जैसे कि मुझे ग्रीटिंग इंपोर्ट करना है तो कैसे कर सकते हैं, तो मॉड्यूल नेम फॉलोड बाय डॉट फॉलोड बाय फंक्शन नेम फॉलोड बाय द पैरामीटर दैट वी हैव टू पास. जैसे हमने मैथ वाला किया था इंपोर्ट मैथ मैथ डॉट एसक्यूआरटी इन ब्रैकेट 81, तो वैसे ही हम क्या करते हैं यूजर डिफाइन के लिए कर सकते हैं मॉड्यूल के लिए. तो जनरली हम मॉड्यूल कंसेप्ट क्या है कि जो भी आप प्रोग्राम कर रहे हैं उसको दूसरे प्रोग्राम में आपको उसको इंपोर्ट करना है, उसको बोलते हैं मॉड्यूल कंसेप्ट. एम आई क्लियर? यस और नो? यस और नो? Yes, sir. So this is all about the module. अभी इसमें एक दो चीजें देखेंगे, रन करके देखेंगे. एक sys.path वाला जिसमें आपको आपके फाइल का पाथ मिलता है पूरा, तो एक बार कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पर जनरली नहीं पूछा अभी तक, पर फिर भी आप ट्राई करो. आई विल टेल यू इम्पोर्ट, उसके लिए sys नाम का लाइब्रेरी आपको मॉड्यूल आपको इम्पोर्ट करना पड़ता है. sys means what? System module. यहाँ पे लिखो sys means system module. डिटेल में ज्यादा कुछ करना नहीं आपको, सिंपली यू कैन रिमेम्बर वन मॉड्यूल दैट इज मैथ मॉड्यूल. मैथ मॉड्यूल के पाई एसक्यूआरटी फंक्शन सील एंड फ्लोर फंक्शन, ये चार फंक्शन नहीं एट्रीब्यूट याद रखते. और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, आई विल राइट पाथ. अभी यहाँ पे ऑनलाइन वाला पाथ मिलेगा हमें, जब आप ये प्रोग्राम घर पे रन करेंगे आपके मशीन पे जहां पे आपका पाइथन इंस्टॉल है उसमें आपको उस फाइल का पाथ मिलेगा. तो उसके लिए क्या करना है, पाथ नाम का एट्रीब्यूट यूज करना है. विच एट्रीब्यूट? सिस डॉट पाथ, पाथ ऑफ प्रोग्राम फाइल. पाथ इज इक्वल टू क्या मिलेगा आपको, पाथ ऑफ प्रोग्राम फाइल. अभी यहां पे ऑनलाइन का जो भी पाथ है वो हमें मुझे मिलेगा यहां पे. मिल रहा है स्लैश होम यूजर स्लैश लीप पाइथन 37.zip, ये सारे उसके लाइब्रेरीज होंगे, वो मुझे यहाँ पे मिल रहा है. अभी यही प्रोग्राम आप जनरली आपके सी ड्राइव पे आपका पाइथन इंस्टॉल होगा तो सी कोलन करके स्लैश स्लैश करके आपका वो पूरा पाथ आएगा. एम आई क्लियर? यस और नो? यस और नो? हेलो? सो ऑल ऑफ यू ट्राई दिस. जिनके पास पाइथन इंस्टॉल है ना, जिनके पास, वो ये ट्राई करो आपके मशीन पे, तो आपको जो आपका पाथ है ना प्रोग्राम फाइल का, जो भी फाइल आपकी होगी वो प्रॉपर पाथ मिलेगा आपको. सी ड्राइव से स्टार्ट होता है, मतलब जनरली हमारे सारे सॉफ्टवेयर हम सी ड्राइव पे इंस्टॉल करते हैं प्रोग्राम फाइल. सो आपको सी कोलन से स्टार्ट होगा. अभी यहाँ से होम क्यों आ रहा है, बिकॉज ये ऑनलाइन पाथ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे हम कर रहे हैं तो वहां पे बाय डिफॉल्ट होम आ रहा है. यूजर लिब वगैरह लिब फाइल वगैरह ये सारी चीजें वहां पर आपको मिलेगी. एम आई क्लियर? तो उससे हमें कुछ लेना देना नहीं कि लिब क्या है, उसके बाकी चीजें क्या है, दैट इज नथिंग टू अबाउट दैट. ओनली पाथ आप याद रखो, पार्ट ऑफ दैट स्पेसिफिक प्रोग्राम वाया प्रोग्राम फाइल. अभी तक पूछा नहीं बट यू कैन रिमेंबर दिस, व्हाट इज यूज ऑफ पाथ. उसके बाद और एक है डायरेक्टरी, एक बाकी रह गया हमारा डायरेक्टरी. यस दिया यार, तो अभी उसका एक प्रोग्राम आपको करके दिखाता हूं. सिंपल है मॉड्यूल, कुछ नहीं. जनरली हमने अभी तक जितने भी प्रोग्राम किए दैट ऑल आर इटसेल्फ कॉल्ड एज मॉड्यूल. और जो इनबिल्ट है मैथ है, उसके बाद डेट एंड टाइम है, बहुत से फंक्शन है उसे, वैसे वो भी देखेंगे वन बाय वन. पहले हम एक प्रोग्राम देखेंगे. देखो यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, अभी एफ प्रिंट अंडरस्कोर एक फंक्शन लेता हूँ F1 एंड उसमें एक पैरामीटर पास करता हूँ. ये डायरेक्टरी के लिए हम कर रहे हैं, प्रिंट इन ब्रैकेट एक्स and then x is equal to एक value pass करता हूँ मैं and then what I will do F1 को call करता हूँ. F1 को call करके यहाँ पे x pass करता हूँ and print dir. dir is one of the function given by Python. अभी dir is a built-in function that lists identifier defined in the module. मतलब आइडेंटिफायर जो भी डिफाइन किए ना अपने मॉड्यूल में वो सारे आपको डिस्प्ले करते, प्लस मैं इंप्रूव उसमें ऑर्डर भी होते क्लासेस वेरिएबल्स, मतलब रिगार्डिंग जो भी फंक्शन पाइथन के लाइब्रेरीज रिगार्डिंग, फॉर एग्जांपल पैकेज हो सकता है,
उसके बाद डॉक भी हो सकता है, अंडरस्कोर बिल्टिंस भी होता है, बिल्टिंस जितने भी फंक्शंस थे बिल्टिंस के अंदर वो भी हो सकता है, अंडरस्कोर अंडरस्कोर नो नेम भी हो सकता है, देखेंगे अभी वन बाय वन कैसे होता है वो। तो देखो अभी यहाँ पे मैंने, मुझे बताओ यहाँ पे मैंने पैरामीटर कौन कौन से यूज किया, मतलब पैरामीटर नहीं वेरिएबल्स क्या क्या यूज किए, कौन सा वेरिएबल यूज किया है, व्हाट इज द वेरिएबल वी हैव यूज हियर इन दिस कोड, दिस फोर लाइन में मैंने वेरिएबल्स क्या क्या यूज किए, एक तो मैंने एक्स यूज किया है और एक क्या यूज किया है फंक्शन यूज किया है, दो चीजें, तो ये दोनों तो ऑब्वियसली आने चाहिए। और इसके साथ मुझे क्या मिलेगा, एक तो आपको मिलेगा नेम वाला अंडरस्कोर अंडरस्कोर नेम मिलेगा, डॉक मिलेगा, पैकेजेस मिलेंगे, सो दीज आर द डिफरेंट मॉड्यूल्स। तो मॉड्यूल क्या रिटर्न करता है, डिफरेंट थिंग्स दैट वी आर कम विथ रिस्पेक्ट टू दैट स्पेसिफिक मॉड्यूल, दैट स्पेसिफिक फाइल। देखो अभी यहां पे बिल्टिंस आए, डॉक भी आया, फाइल भी आया, डिफरेंस है अभी ये सारे इनबिल्ट होते, इसमें से दो हमारे आए जो हमने यूज किए, कौन से आए इसमें पता चल रहा है आपको, दिख रहे हैं ना लास्ट के, दिख रहे होंगे आपको, दिख रहा है सबको, F1 and X, yes. F1 and X, मतलब हमने जो आइडेंटिफायर यूज किए है ना वो हमें चाहिए, क्या यूज किए वो चेक करने के लिए कौन सा फंक्शन यूज करते हैं, विच बिल्ट इन फंक्शन, विच फंक्शन टू चेक द आइडेंटिफायर, एग्जाम में पूछा जाता है व्हाट इज द यूज ऑफ डायरेक्टरी फंक्शन, identifier to check the identifier used in given program, और जो बाकी दिख रहे हैं वो सारे inbuilt है जो those are given by Python, to check the identifier used in given program we use dir built-in function, dir built-in function, आ रहा है समझ में, dir का मीनिंग समझ में है सबको, एम आई क्लियर। अभी यहां पे मैंने और एक कुछ यूज किया y इक्वल टू 20, तो क्या होगा मुझे बता, आउटपुट में क्या होगा, व्हाट विल हैपन इन आउटपुट टेल मी, वो बाकी की छोड़ दो जो बाय डिफॉल्ट आते हैं वो छोड़ो, but as per our program what will be happen in your output, what is the change you will get sir, 10-20 dictionary ani the direct dir dictionary dir nahi dir hai na, dir mari kay kay yenar te baki che content soda, pan teen content yenar tyacha madhe je apan program madhe use kele, identifier ek yenar f1, f1 yenar, dusra yenar x, ani tisra konta yenar y, yes yes, आणि हे बाकीचे इनबिल्ट आहे जे पायथॉन ने बाय डिफॉल्ट घेतलेले, तर dir का फुल फॉर्म डायरेक्टरीज, डायरेक्टरीज डिफरेंट डायरेक्टरीज यूज इन दैट स्पेसिफिक प्रोग्राम, एम आई क्लियर, यस सर, एस ऑर नो, अलग लक्ष तुम्हाला आयडेंटिफायर आपण कोणते यूज केले ते जर तुम्हाला पाहिजे असतील यू हैव टू चेक इट बाय यूजिंग एनी फंक्शन, दैट फंक्शन यूज dir, आणि हे बाकीचे तर येणारच, पैकेजेस नेम हे सगळे बाय डिफॉल्ट याचे पॅकेजेस कसे ते लायब्ररीज गिव्हन बाय दॅट स्पेसिफिक पायथॉन ते बाय डिफॉल्ट येतातच, कारण हा प्रोग्राम रन करण्यासाठी या सगळ्यांची गरज असते, एम आय क्लिअर, येस ऑर नो, हे सगळ्या गोष्टी लागतात, ऑल दीज थिंग्स आर रिक्वायर्ड फॉर रन दॅट स्पेसिफिक कोड, अँड दीज F1 अँड F2 F1 X अँड Y दीज आर रिक्वायर्ड फॉर आवर पर्पज, दॅट इज आवर लॉजिक दॅट वी हॅव रिटन टू गेट द आउटपुट। सो याच्यावरती बघा आजच्या गोष्टी, बघा इम्पॉर्टंट गोष्टी सांगतो तुम्हाला कुठल्या विचारलं, एक तर dir फंक्शन, सेकंड डॉट सिस डॉट पाथ, पाय एसक्यूआरटी मॅथ फंक्शन मॅथ मॉड्यूल, देन सील फ्लोअर फंक्शन, देन व्हॉट दॅट कमांड लाईन आर्ग्युमेंट, देन लॅम्बडा वरती क्वेश्चन एक फिक्स असतो, इम्पोर्ट वरती क्वेश्चन असेल, इम्पोर्ट म्हणजे विच कीवर्ड इज यूज, विच ऑफ द फॉलोइंग सिंटॅक्स इज करेक्ट रिगार्डिंग हाऊ टू इम्पोर्ट दॅट स्पेसिफिक मॉड्यूल, विच ऑफ द फॉलोइंग सिंटॅक्स इज करेक्ट, तर मी तीन सिंटॅक्स तुम्हाला आज सांगितले, कोण कोणते, हा वाला बरोबर ना, हा एक करेक्ट आहे, हा सेकंड वाला दिस वन, आणि फर्स्ट वाला दिस वन, बरोबर ना, एम आय क्लिअर, हे बघा इथे दाखवलेत मी पीडीएफ मध्ये आहेत ते तिन्ही पण, तर हे लक्षात ठेवा, हे इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, कारण एक्झाम मध्ये विचारा विच ऑफ द फॉलोइंग सिंटॅक्स इज करेक्ट रिगार्डिंग मॉड्यूल,
So you have three guys. That you want to choose. Check kara. Am I clear? Sir, तुमचा आवाज मधनं ब्रेक होतो पूर्ण कट झाला होता सर आता ओके समजले ना पण आता काय करायचं ते येस ऑर नो हा तर आता काय करायचंय तुम्हाला एक होमवर्क असाय ज्यांच्याकडे काय म्हणतात त्याला आयडी इन्स्टॉल आहे तुमच्या पीसी वरती त्यांनी मॉड्यूलचा इनबिल्ट मॉड्यूलचा एक प्रोग्राम करा म्हणजे एक मॉड्यूल क्रिएट करा त्या मॉड्यूलला दुसऱ्या फाईल मध्ये इम्पोर्ट करून तो रन करून बघा कोणी तरी एकाने मला दाखवायचे तुमच्या डिबग आपण एकाने हा बोला सर मी केलं माझ्याकडे दोन फाईलचं तर मग येणार दुसऱ्या फाईलचा प्रोग्राम डिस्प्ले झाला येस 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 हा एवढं मला आउटपुट शेअर हा येस येस दुसऱ्या फाईलचं म्हणजे कसं आता मी काय केलं इथे दाखवून तुला मी काय केलंय ह्या प्रोग्राम मध्ये काय केलं आपण ह्या प्रोग्राम मध्ये फक्त इम्पोर्ट मॉड्यूल केलं माय मॉड्यूल ह्या प्रोग्रामचं काही स्पेसिफिक लॉजिक नव्हतं सगळं जे काय आउटपुट आलं याचं आलं ना बरोबर ना तर मला हे आउट म्हणजे मला काय पाहिजे पहिल्या मॉड्यूल मध्ये जे काही तुम्ही कोड लिहिलाय त्याचं आउटपुट मला दुसऱ्या मॉड्यूल थ्रू ऍक्सेस करायचंय मला ते आउटपुट मला तुम्ही दाखवायचं रन करून समजलं का ओके सर मी तुम्हाला पाठवतो येस येस ट्राय करा ज्यांच्याकडे आहे ना आयडी बऱ्याच जणांकडे आयडी आहे त्यांनी युज करा आणि मला युज करून दाखवा आणि सेकंड होमवर्क काय दिलता मी अजून येस फिबोनाची सिरीज वाला हे दोन होमवर्क करा आपला युनिट नंबर 3 ऑलमोस्ट संपलेला आहे फक्त एक डेट आणि कॅलेंडरचं एक एक्झाम्पल घ्यायचंय मॉड्यूलचं रिगार्डिंग आणि एक पॅकेज थेरॉटिकल ऍक्च्युली ते काय आपल्याला इम्प्लिमेंट करायचं नाहीये ते तुम्हाला डायरेक्टली थेरॉटिकली एकच स्लाईड आहे ती सांगेल आता टाइम झालेला आहे अटेंडन्स घ्यायची आहे तर पॅकेज झालं की आपण नेक्स्ट लेक्चरला स्ट्रिंग स्टार्ट करू एम आय क्लिअर येस ऑर नो ओके सर येस ऑर नो येस सो ऑल ऑफ यू ट्राय दिस टू होमवर्क ऍट होम आणि बाकीच्यांनी फक्त हे एकदा ट्राय करा की मॉड्यूल कसं बाकीचे मॅथ मॉड्यूल युज करून पहा नंतर व्हॉट दॅट सिस मॉड्यूल जे आता युज करून दाखवलं आर्ग्युमेंट मी युज करून दाखवले सगळे एकदा ट्राय करा सो वी विल स्टॉप हियर सो नेक्स्ट गिव युअर अटेंडन्स रोल नंबर वन रोल नंबर टू बी टू प्रेझेंट सर ओके रोल नंबर थ्री सी टू प्रेझेंट नाही का थ्री प्रेझेंट ओके बी टू बी थ्री प्रेझेंट येस ओके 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 सी फोर प्रेझेंट सी वन आहे का सी वन C1 B1 is not there. B1 is not there. I am asking about Yes. C3, C4. C4 present. B4 present. C4. C5. Roll number 5. 5 absent. Okay. 6. Roll number 6. Roll number 6. Yes, present. Okay. Roll number 7. Roll number 7. ओके बी सेवन प्रेझेंट ओके सी सेवन प्रेझेंट ओके रोल नंबर एट ओके प्रेझेंट बी एट ओके रोल नंबर नाईन बी नाईन प्रेझेंट सी नाईन नाही आहे बी टेन रोल नंबर टेन सी टेन प्रेझेंट आहे रोल नंबर 11 आणि अजून एक आय ओ टू वन अनाउन्समेंट टाइम टेबल आहे की आपके ग्रुप पेपर as per new timetable 5 minutes from each and every lecture will be reduced so your timing is starting time is 9:30 only but aapka lecture khatam kab hoge 3:55 ko am I clear aur 3:55 ke baad 4 to 5 aapka wo add hone wala hai kaun sa wala Japanese German language wala am I clear yes sir. No? Those who are enrolled for that Japanese and German and that other courses, that lecture will be start from 4 to 5, 30 hours ka wo session hai for next 1 month. Am I clear? Yes or no? Yes, sir. So, Jino, sir, mujhe wo check karna hai, sir.
You can change it, no problem. You can change. जनरली मुझे बताना है कि ENTC स्टूडेंट गो फॉर जापानीज लैंग्वेज. सिविल के लिए अभी वैसे कुछ मैंडेटरी नहीं है जापानीज, और इफ यू हैव टू डू द करियर इन दैट सिविल ब्रांच ओनली देन यू कैन नो नीड टू एनरोल फॉर जापानीज और जर्मन. बट दोज हु वांट टू मेक अ करियर इन IT दे डेफिनेटली गो फॉर जापानीज. वेरी गुड एडवांटेज सर. सिव्हिल करता करता जर कम्प्युटर म्हणजे लँग्वेजेसचे एक्सटर्नल कोर्स केले तर प्लेसमेंट होऊ शकते का IT कंपनी? येस येस 100%. आपल्याकडे बऱ्याच कंपनीज अशा आहेत की दोज आर एलिजिबल फॉर ऑल द कॅन्डिडेट्स फ्रॉम ऑल द स्ट्रीम, दॅट इज ENTC ऑल्सो मेक ऑल्सो सिव्हिल ऑल्सो मेक. लास्ट इयरला 2019-20 बॅच वन स्टुडंट गॉट प्लेस फ्रॉम युअर डिपार्टमेंट ओनली सिव्हिल डिपार्टमेंट आरती शर्मा 7.6 पॅकेज. I think Kia company is there. She is from ENTC background, civil background, but due to her knowledge in that specific languages or her that specific C++ and Python, those ki wajah se wo place ho gayi thi. So those who want to make a career in that specific IT, they can go for any language and get a knowledge of that specific language and apply for at the time of that specific drive. So aapko definitely chance hai. So ENTC students my request is to join for Japanese course jinko karna hai IT mein career, because lots of scope is there in Japanese companies and packages also very high. Aap dekh rahe ho ke 1920 17-18 batches computer department starting packages unko 17-20 plus mila hai due to Japanese. But Japanese mein ek hai ki aapko jo bhi certification level se that you have to crack it. Am I clear? तभी आपको कंपनी अलाउ करती है. यस सो रोल नंबर 9 10 हो गया 11 11 यस 12 रोल नंबर 12 यस 13 यस 14 14 बी 14 15 16 16 1 6 बी 16 ओके 17 okay 18 19 19 okay 20 21 okay 21 B 21 option 22 okay B 22 23 C23 present sir. Yes. 24 B24 25 okay 26 okay 27 okay 28 B28 C28 present B28 yes 29 C29 yes 30 B30 not there I think 31 yes 32 33 C32 present sir okay B32 33 34 okay 35 36 sir B32 present yes 37 okay 38 39 okay 40 yes 41 42 yes 43 okay 44 yes 45 46 47 yes 48 49 yes 50 present 51 C51 present sir 52 57 B57 C57 yes present 58 okay 58
ओके 59 यस 60 61 62 63 63 64 65 66 ओके 67 ओके 67 68 ओके सो ऑप्शन नंबर 1 5 34 फ्रॉम सी डिवीजन एंड फ्रॉम बी 5 8 16 21 22 24 30 32 38 C5 present sir C5 present okay yes yes so 1 and 34 absent 34 present okay theek hai so only one absent so okay join for practical session we will stop here thank you very much sir B32 present kela B30 2 yes yes present yes yes present